हेलो गाइस, आई एम डीके। और आज मैं इंट्रोडक्शन देने जा रहा हूँ मेरी एयर राइफ़ल का। और थोड़ा सा इसके बारे में मैं आपको ब्रीफ करना चाहता हूँ। ये जो मेरी एयर राइफ़ल है, ये है IHP नेशनल 35 मॉडल। IHP बोले तो इंडियन ह्यूम पाइप, और ये एक इंडियन ब्रांड है। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि एयर राइफ़ल लगभग हम दो टाइप की यूज़ करते हैं। एक तो जो सिंपल ब्रेक बैरल मैकेनिज़्म के ऊपर काम करती है, और दूसरी राइफ़ल में हम CO2 या फिर किसी दूसरी टाइप की गैस हम यूज करते हैं, जो कि पैलेट को फायर करने के काम आती है। और फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था कि मैं P10 के पैलेट्स यूज करता हूँ। और आपको थोड़ा क्लोज लुक में आपको दिखाना चाहूँगा ये पैलेट्स किस टाइप के होते हैं। बेसिकली ये स्टील बॉडी के होते हैं, छर्रे टाइप के। जो भी कुछ शूटिंग कंपटीशन वगैरह होता है उसमें यही पैलेट्स यूज किए जाते हैं फॉर द 10 मीटर शूटिंग कंपटीशन। और वैसे ये छोटे छोटे पैलेट्स काफ़ी ख़तरनाक होते हैं। ये ह्यूमन की बॉडी में बड़ी आसानी से घुस सकते हैं अगर उसको थोड़े क्लोज डिस्टेंस से मारा जाए। चलिए फ्रेंड्स, अब ये हो गए मेरे पैलेट्स और ये हो गई मेरी गन। अब मैं आपको सिखाता हूँ कि कैसे पैलेट्स गन में लोड किए जाते हैं और गन को फायर किया जाता है। चलिए, अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे हम पैलेट अपनी एयर राइफल में लोड करते हैं, ब्रेक बैरल जिसको हम बोलते हैं। एक पैलेट में लेता हूँ यहाँ से, और आप देख सकते हैं कि इसमें एक छोटा सा होल है जो कि 0.22 कैलिबर का है। अब ये मैंने पैलेट लिया और पैलेट को मैं इसके अंदर लोड करता हूँ। अब आप देख सकते हैं कि पैलेट लोड हो चुका है। और अब मैं इसको बंद कर देता हूँ। अब ये गन फायरिंग के लिए तैयार है। बट मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं अभी इंडोर हूँ तो मैं अभी फायर करके नहीं दिखा सकता अभी। लेकिन नेक्स्ट वीडियोस में मैं आपको फायर भी करके दिखाऊंगा और चलाकर भी दिखाऊंगा। चलिए फ्रेंड्स, अभी इस वीडियो में बस इतना ही। होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और नेक्स्ट वीडियोस में हम और भी आउटडोर शूटिंग का प्लान करेंगे और नई नई चीज़ों को तोड़ेंगे। और बस मैं आप लोगों को यही बोलना चाहूँगा, थैंक्स फॉर वॉचिंग। और प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल।